भाई पहुंच गए। ये हो रही है हमारी सर्विस के बाद मेंटेनेंस मैकेनिक के पास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैर ऑफिस से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। शुक्र अदा करते हैं अल्लाह पाक का जिसने ज़िंदगी में आज तक पहुँच दिया। इसके साथ ही आज का व्लॉग करते हैं शुरू आपकी प्यार भरी दुआओं से। आज की जो रूटीन है मेरी वो ये है कि आज मैंने ये बाइक है ये ठीक करवानी है, तो मैं उसके लिए जा रहा हूँ, फिर आपको भी दिखाता हूँ। ठीक है, अगर आप न्यू है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं और लाइक ज़रूर कीजिएगा। स्टार्ट होने लगी है अभी। ये भाई पहुँच गए हैं। अच्छी तरह से ये होगी सारी सफाई। ये देखा है, इसे इस बाइक की सर्विस हो रही है और सर्विस कराने के बाद फिर ये होगा कि इसको मैकेनिक को दिखाना है। तो उसी के सिलसिले में पहली सर्विस होती है कि सर्विस। आपको एक बात बताता चलूँ कि सर्विस करवाना ज़रूरी होता है इस हवाले से अपनी बाइक को। जब मैकेनिक को दिखाना हो तो पहले सर्विस कराएं, यानी उसको वॉश करना, उसके बाद फिर आप जो है क्या नाम है इंस्टॉल करें, यानी मैकेनिक के पास जाएं। तो जी मैं इस टाइम मैकेनिक के पास हूँ और ये हमारे बाइक की सर्विस के बाद जो होती है ट्यूनिंग या क्या नाम है मेंटेनेंस की, वो चल रही है। तो अभी वही चल रही है। उसके बाद फिर ये सेट करेंगे और फिर जाके मैं फ्री हूँगा। तो ठीक है, चलते हैं फिर आपको भी दिखाते हैं। हाँ जी, तो मैं अभी घर आया हूँ ये बाइक ठीक करवा के, और ये समझ लें कि सारा दिन लग गया आज। जो कल नहीं हो सका वो आज हुआ और आज भी सारा दिन लग गया। खैर कोई बात नहीं, अल्लाह की मर्ज़ी। तो इसके साथ ही आज का ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करता हूँ और उम्मीद है आपको कुछ नया जानने को मिला होगा, क्योंकि मैंने कुछ चीज़ बताई थी कि जब भी बाइक का काम करवाएं तो पहले सर्विस कराएं, फिर उसके बाद कोई दूसरा काम करें। ठीक है, तो इसके साथ ही मुझे दीजिएगा इजाज़त। दुआ में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। मेरी कोशिश होती है मैं आप सबके लिए दुआ करूँ। तो अल्लाह हाफ़िज़।